ஹாய் ஃப்ரெண்ட்ஸ், வெல்கம் டு த டெஸ்க் தேவா இங்கிலீஷ் பகல் கிளாஸ். ஃப்ரெண்ட்ஸ், ஹவ் யூ எவர் ஹர்ட் அபவுட் த சேம் லுக் அண்ட் அப்பியர்? தீனோ கா மத்தப் எக் ஹி ஹோத்தா ஹை, லுக் அப்பியர் அண்ட் சேம் மீன்ஸ் ஹோத்தா ஹை தேக்னா யா திக்னா. தோ லேக்கின் இஸ்கா இஸ்தமால் அலக் அலக் தரிக்கே சே ஹம் கர்தே ஹை. தோ ஆஜ் கி கிளாஸ் மே ஹம் வஹி சீஸ் சிக்கேங்கே. ஸோ லெட்ஸ் ஸ்டார்ட் த கிளாஸ் ஆஃப் த டே. ஃப்ரெண்ட்ஸ், சிம் டு அப்பியர் அண்ட் லுக் ஏ தினோ சீஸ் ஹோத்தா ஹை ஜிஸ்கா மத்தப் ஹோத்தா ஹை தேக்னா யா திக்னா. டீக் ஹை ஃப்ரெண்ட்ஸ், திக்னா ஹோத்தா ஹை இஸ்கா மத்தப். சிம் கா மத்தப் பி திக்னா ஹோத்தா ஹை, அப்பியர் கா மத்தப் பி திக்னா ஹோத்தா ஹை, ஆர் லுக் கா மத்தப் பி திக்னா ஹோத்தா ஹை. தோ இஸ்கா இஸ்தமால் ஹம் கிஸ் ஜகோ பர் கரங்கே ஆர் கிஸ் தரிக்கே சென்டென்ஸ் கே லியே கரங்கே ஆர் கின் ஸ்தித்தியோ மே ஹம் கர்தே ஹை. சிம் மெயின் சீஸ் மே கியா ஹை, ஜோ மூல் சீஸ் ஹை வோ யே ஹை கி சிம் கா இஸ்தமால் ஹம் பிரத்யக்ஷ ரூப் சே நீ கர்தே. ஜோ அகர் ஹமாரே டைரக்ட் எக்தம் பில்குல் ஹி சாம்னே மே அகர் கோயி ஹமாரே கடா ஹை ஆர் உஸ்கே பாரே மே ஹம் அகர் குச் போல்னா சாஹ் ரஹே ஹை தோ டைரக்ட் ஹம் சிம் கா இஸ்தமால் நீ கர் சக்தே ஹை. வா பர் ஹம் அப்பியர் யா லுக் கா இஸ்தமால் கரெங்கே. ஜெசே அகர் கோயி தக்கா ஹுவா ஹை ஆத்மி யா கோயி குஸ்ஸே மே திக் ரஹா ஹை தோ உஸ்கோ ஹம் போல்தே ஹை யூ அப்பியர் டு பி ஆங்கிரி, யூ சீம் டு பி ஆங்கிரி நீ போலேங்கே, கே ஹம் டைரக்ட் உஸ்கோ போல் ரஹே ஹை. பூரி தர சே முஜே பதா ஹை கி வோ குஸ்ஸே மே ஹை ஆர் உஸ்கோ ஹம் போல் ரஹே ஹை கி ஆப் குஸ்ஸே மே லக் ரஹே ஹோ. மீன்ஸ் உஸ்கோ ஹம் பூச்ச நீ ரஹே ஹை ஆர் மீன்ஸ் கன்ஃபியூஷன் மே நீ ஹை கி வோ குஸ்ஸே மே ஹை கி நீ ஹை. தோ வஹா பர் ஹம் அப்பியர் டு பி போலேங்கே, தோ வஹா பர் ஹம் லுக் போலேங்கே கி யூ லுக் ஆங்கிரி. ஓகே ஃப்ரெண்ட்ஸ், ஜெசே அகர் ஹம் கிசி சே ஃபோன் பே பாத் கர் ரஹே ஹை ஆர் ஃபோன் பே ஹம் பாத் கர்தே கர்தே ஹமே எஹ்சாஸ் ஹோ கி வோ குஸ்ஸே மே பாத் கர் ரஹா ஹை தோ வஹா பர் ஹம் சீம் போலேங்கே கி யூ சீம் டு பி ஆங்கிரி. ஓகே ஃப்ரெண்ட்ஸ், அகர் வோ தக்கா ஹுவா ஹை அகர் உஸ்கி பாத்தோ சே ஹமே எஹ்சாஸ் ஹோ ரஹா ஹை கி வோ தக்கா ஹுவா சா ஹம் மஹ்சூஸ் கர் ரஹா ஹை ஆர் தக்கா ஹுவா சா பாத் கர் ரஹா ஹை தோ வஹா பர் ஹம் போலேங்கே யூ சீம் டு பி டயர்ட். அகர் ஹமாரே சாம்னே மே கோயி கடா ஹை அகர் ஹம் உஸ்கோ போல்தே ஹை கிசி அன்ஜான் ஆத்மி சே ஹம் மில்தே ஆர் உஸ்கோ ஹம் போல்தே ஹை கி ஆப் யஹா நயே லக்தே ஹை முஜே உஸ்கே பாரே மே பதா நீ ஹை கி வோ நயா ஹை கி புரானா ஹை தோ ஐசி ஸ்திதி மே பி ஹம் சிம் கா இஸ்தமால் கர் சக்தே ஹை எக் பார் கி யூ சீம் டு பி நியூ ஹியர். பில்குல் பில்குல் ஹி அன்ஜானூ மே பில்குல் ஹி கன்ஃபியூஷன் மே ஹூ கி வோ நயா ஹை கி யஹா பே பஹலே சே ஹி ஹை. மீன்ஸ் அகர் பதா ஹை ஆர் ஹம் சிர்ஃப் ஜஸ்ட் பதா ரஹே உஸே கி ஆப் யஹா பர் நயே ஹோ तो वहां पर हम लुक या अपीयर टू बी का इस्तेमाल करेंगे. ठीक है फ्रेंड्स, बोलते हैं तुम सुंदर दिखते हो, तो तुम सुंदर दिखते हो वहां पर हम यू सीम टू बी ब्यूटीफुल या हैंडसम ऐसा नहीं बोलेंगे, यू लुक ब्यूटीफुल या हैंडसम. ठीक है फ्रेंड्स, यू अपीयर टू बी ब्यूटीफुल या हैंडसम. ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से हम सीम का, अपीयर का और लुक का इस्तेमाल करेंगे. जैसे हम अगर किसी परीक्षा देने की भी बात करते हैं, किसी परीक्षा में बैठने की, अपीयर का मतलब ही होता है प्रकट होना दोस्त, प्रकट होना कि हम जहाँ मौजूद हैं, जिसके बारे में भी अपीयर का हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो चीज़ वहाँ पे मौजूद है, आपके नज़रों के सामने प्रत्यक्ष है, तो वहाँ पे अपीयर होगा, क्योंकि अपीयर का मतलब ही होता है प्रकट होना, उसका हिंदी होता है प्रकट होना. और सीम का मतलब होता है दिखना या लगना. जैसे हम बोलते हैं कि लगता है बारिश होगी, तो लगता है बारिश होगी, तो वहाँ पर भी हम अपीयर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सीम का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि वहाँ पर हम अनुमान लगाकर बोल रहे हैं कि लगता है बारिश होगी. तो इट सीम्स इट विल बी रेन, इट सीम्स इट विल बी रेन, ऐसा बोलेंगे हम, न कि इट अपीयर टू बी रेन, ऐसा नहीं बोलेंगे. ओके फ्रेंड्स, लुक भी नहीं बोलेंगे वहाँ पर. लुक अगर कोई बहुत खुश दिख रहा है तो यू लुक वेरी हैप्पी, ऐसा हम बोलेंगे. यू अपीयर टू बी वेरी हैप्पी, ऐसा हम बोलेंगे, उसको हम ऐसा नहीं बोलेंगे यू सीम टू बी हैप्पी. यू सीम टू बी हैप्पी जब हम हमारे सामने में कोई भी होता है और उसके बारे में बिल्कुल हम कन्फ्यूज होते हैं, बिल्कुल ही अनभिज्ञ होते हैं, अनजान होते हैं कि पता नहीं वो चीज़ है कि नहीं है जो मैं बोल रहा हूँ, तो वहाँ पर हम सीम टू का इस्तेमाल कर सकते हैं एक बार. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप यहाँ पर नए लगते हैं, तुम मेरे भाई के दोस्त लगते हो, वहाँ पर हम यू सीम टू बी माई ब्रदर्स फ्रेंड, यहाँ पर ऐसा बोलना गलत होगा अगर हम जानते हैं तो. बिल्कुल अनभिज्ञ है तो वहाँ पर सीम टू बी का इस्तेमाल करेंगे, वरना वहाँ पर अपीयर या लुक का इस्तेमाल करेंगे. जैसे मैं परीक्षा देने वाला हूँ, आई एम गोइंग टू अपीयर एट द एग्जामिनेशन, वहाँ पर सीम का इस्तेमाल नहीं होगा, वहाँ पर लुक का भी इस्तेमाल नहीं होगा, वहाँ पर अपीयर का इस्तेमाल होगा. तो अपीयर का मतलब होता है प्रकट होना, जैसे मैंने बोला कि जो एकदम प्रत्यक्ष हो, एकदम डायरेक्ट
मेरे सामने में हो या आपके सामने में हो और उसके बारे में हम बात करें तो अपीयर का इस्तेमाल हम करते हैं, लुक का भी एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं हम। जैसे कि वंस आई वेंट टू द जंगल सडनली अ लायन अपीयर्ड बिफोर मी। अपीयर्ड मीन्स प्रकट हो गया, मीन्स सामने दिखा। तो ऐसे में हम अपीयर का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि अपीयर का मतलब ही होता है प्रकट होना। ओके फ्रेंड्स, तो ये आप उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि सीम टू और अपीयर टू एंड लुक का इस्तेमाल हम कैसे सेंटेंसेस के लिए और किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं और किन स्थितियों में करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अब तक हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स अ लॉट एंड धन्यवाद।